बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। कैनाल पटवारी का कंप्लीट मेरिट किस तरह बनेगा वो आपके साथ डिस्कस करते हैं कि इंटरव्यू कितना इम्पोर्टेंस रखता है, इसी तरह रिटन टेस्ट आपके लिए कितना जो है इम्पोर्टेंट साबित हो सकता है, इसी तरह टाइपिंग टेस्ट जो आप दे रहे हैं या अभी देना है वो आपके लिए कितना जो है वो अहमियत का हामिल हो सकता है। ये सब चीज़ें आपके साथ डिटेल के साथ और प्रूफ के साथ डिस्कस करता हूँ। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि आपको मैं प्रूफ के साथ बताऊंगा कि आपकी टाइपिंग कितना ज़्यादा मैटर कर रही है, आपका रिटन टेस्ट किस तरह से मैटर कर रहा है, तो आपको ख़ुद अंदाज़ा हो जाएगा कि आप किस स्टेज पर खड़े हैं। तो चैनल पर जो लोग नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक लाजमी कर दें। ये मेरी आपके साथ रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दिया करें ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि रिटन टेस्ट कैनाल पटवारी का जो है वो 100 मार्क्स का होता है और इसकी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि कैनाल पटवारी का मेरिट इस तरह से बनेगा, 50 नंबर रिटन के और 40 एकेडमिक के, 100 नंबर टाइपिंग के और 100 मार्क्स इंटरव्यू के। टाइपिंग स्पीड 100 में से काउंट होगी, टोटल मार्क्स 100 होगी, जिसकी जितनी नेट स्पीड उतने मार्क्स। ये रहा प्रूफ भी साथ, ये आपके साथ प्रूफ मैं शेयर कर देता हूँ। इसमें जो शॉर्ट हैंड ये दिखाई जा रही है यहाँ पे, क्योंकि थोड़ा सा सीन और है, लेकिन ये जो टाइपिंग टेस्ट इंग्लिश टाइपिंग सेकंड नंबर पे ज़रा देखें, इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट ये देखें 100 मार्क्स है इसका, और इस भाई ने 36 जो नंबर हैं वो हासिल किए हैं, क्योंकि इसकी जो टाइपिंग स्पीड आई है नेट स्पीड वो 36 आई है, जबकि 40 की रिक्वायर्ड थी। इसलिए ये जो क्वालिफाई नहीं कर सके या क्वालिफाई कर गए इससे हमें कोई लेना देना नहीं, लेकिन इससे ये साबित होता है कि जो टाइपिंग है वो 100 मार्क्स की होगी। जो बंदा 50 की टाइपिंग स्पीड नेट निकालेगा उसके मार्क्स 50 लगेंगे, जो 60 की निकालेगा उसके 60 लगेंगे, और जो 40 की निकालेगा उसके 40 लगेंगे। ये आपके जो माइंड में बहुत बड़ा सवाल था और बहुत लोग मुझसे ये पूछ रहे थे, इसलिए मैंने इसके काफ़ी ज़्यादा सर्च की, दोस्तों से पूछा, जो मेरे एस्पायरेंट्स जो मेरे स्टूडेंट्स पहले टेस्ट दे चुके हैं उनसे मैंने पूछा कि भाई कोई प्रूफ मुझे सेंड कर दें। तो एक बच्चा जो है उसने मुझे ये अपना रिज़ल्ट जो है वो सेंड किया, तो ये मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इससे आपका जो है वो माइंड बिल्कुल क्लियर हो गया होगा टाइपिंग टेस्ट के हवाले से। इसमें मैं आपको ये बात बता दूँ कि इंटरव्यू भी काफ़ी ज़्यादा मैटर कर रहा है। इसमें इंटरव्यू जो है वो 100 मार्क्स का आपका होगा, तो इसमें जो 50 मार्क्स हैं वो पास होने के लिए आपको लेने पड़ेंगे, कम से कम 50 मार्क्स 100 में से। और आम रूटीन में ये होता है कि 50 मार्क्स आ जाते हैं, तो इसके लिए आपने परेशान नहीं होना इंटरव्यू के हवाले से। मज़ीद जो है आपको गाइड भी करूंगा जब ये आगे सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है टाइपिंग टेस्ट का, तो उसके बाद इंटरव्यू की तैयारी के लिए मैं आपको जो है वो टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताऊंगा। और उसके साथ जो पहले स्टूडेंट क्लियर कर चुके हैं इंटरव्यू, डाटा एंट्री ऑपरेटर के या क्लर्क के या इससे मिलती जुलती जो पोस्टें हैं उनके टेस्ट और इंटरव्यू क्लियर कर चुके हैं, उनसे मज़ीद जो है वो डिटेल लेके कि किस तरह से वो तैयारी उन्होंने की और किस तरह क्लियर किया, वो सारी उनकी डिस्कशन आपके साथ शेयर करूंगा और उनका जो तजर्बा है वो आपके साथ शेयर करूंगा, और उन्होंने जो मिस्टेक की वो आपके साथ शेयर करूंगा, ताकि आप लोग जो है वो मज़ीद मिस्टेक इंटरव्यू में ना करें। तो आज की जो वीडियो है इसमें सबसे ज़्यादा जो अहमियत और इम्पोर्टेंस जो है वो टाइपिंग टेस्ट को दी गई है, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट के हवाले से काफ़ी ज़्यादा ये सवाल आ रहा था कि सर इसकी कितनी इंपॉर्टेंस है, इसमें जो है वो एक्यूरेसी कितनी होनी चाहिए, इसकी जो है कितने मार्क्स होते हैं। तो ये मैंने आपका डाउट क्लियर कर दिया कि 100 मार्क्स की जो होती है आपकी टाइपिंग स्पीड होती है, नेट स्पीड जितनी आपकी निकलेगी उतने मार्क्स आपको लगेंगे। इसमें जो रिटन टेस्ट है आपका उसके 100 मार्क्स होंगे, इसी तरह जो है आपकी टाइपिंग है वो 100 मार्क्स की होगी, इसी तरह आपका इंटरव्यू जो है वो 100 मार्क्स का होगा। तो इस तरह ये 300 मार्क्स आपके टोटल बनते हैं। तो इसमें जो एकेडमिक मार्क्स हैं वो 40% होते हैं, वो इसमें जो है वो एग्ज़ाम कर दिए जाएंगे। बाकी जो है आपके माइंड में कोई भी सवाल आ रहा हो तो आप जो है वो मज़ीद पूछ सकते हैं, उसका भी मैं आपको जवाब दूंगा। और टाइपिंग स्पीड जिन बच्चों की 30 या 35 है वो लोग जो है वो कमेंट करें कि सर हमारी टाइपिंग स्पीड जो है वो ख़तरे में है, तो उनको मैं इंशाल्लाह एक ऐसी जो है वो तरीका बताऊंगा, ऐसा मेथड, ऐसी टिप दूंगा कि उससे जो है उनकी टाइपिंग स्पीड 100% जो है वो पास हो जाएगी, फेल वो नहीं होंगे। जो फेल होने के ख़तरे में हैं वो भी कमेंट करें, और जो इस ख़तरे से बाहर हैं जिनकी स्पीड 40 से कम है वो कमेंट करें, और जिनकी स्पीड 45 से ऊपर है वो लोग भी कमेंट करें, ताकि मुझे पता चले कि कितने एस्पायरेंट्स ऐसे हैं जो इस मुश्किल में हैं। तो अगर
ये मेजॉरिटी में ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो मैं मज़ीद वीडियो भी बनाऊंगा और आपके लिए जो है वो जितनी भी आसानी पैदा कर सकता हूँ तो करूँगा। लेकिन मेरी फिर आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक लाजमी कर दें। तो आगे आपका इसके अलावा और भी कोई सवाल हो टाइपिंग टेस्ट के हवाले से, कीबोर्ड के हवाले से, या रिटन टेस्ट के जो मार्क्स वगैरह हैं उसके हवाले से, या इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से आपका कोई सवाल हो, तो वो भी आप जो है वो लाजमी कमेंट करें। इंशाल्लाह आपको पता है कि आपके हर कमेंट का मैं जवाब ज़रूर देता हूँ, कोशिश करता हूँ कि जल्दी से जल्दी आपका जो है वो कन्फ्यूजन को दूर किया जाए। तो 3-4 दिन से मैं वीडियो नहीं बना सका, तो काफ़ी जो है वो दोस्त व्हाट्सअप कर रहे थे कि सर आपने कोई वीडियो नहीं बनाई। तो वो ईद की मसरूफियात थी, ईद में जो है वो 2-3 दिन जो है वो उधर गुजर गए, पता ही नहीं चला। तो इसके लिए मैं माज़रत करता हूँ। तो इंशाल्लाह आगे आपके साथ चलता रहूँगा, जैसे जैसे आपके सवाल होंगे, आपकी जो कन्फ्यूजन होगी वो दूर करता रहूँगा। इंशाल्लाह जो है वो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।